Hello viewers, this is Professor Dr. Waseem I. Khan from Sri Shivaji Law College, Parbhani. I welcome all the viewers to the lecture series of Insurance Law. In the present video, we will discuss principles of life insurance contract. So in the previous video, we have discussed the types of life insurance contract, nature of life insurance contract, as well as circumstances affecting the risk in case of a life insurance contract. So today we will discuss principles of life insurance contract. So let us proceed towards our topic. So we have already discussed the introduction, why the life insurance contract is necessary. We will skip the introduction. So principles of life insurance contract. The first principle of life insurance contract is insurable interest. So according to Patterson, insurable interest is the relation between the insured and the event insured against, so that occurrence of the event would result in substantial loss or injury of some kind to the insured. So insurable interest is a certain kind of relation between the insured policy holder and event insured. Dono ke beech ka relation hai, and if the event insured happens, then ultimately loss caused to the policy holder. To jab kabhi bhi humko agar insurable interest decide karna hai ki kiska insurable interest hai, to jo bhi subject matter hai insurance ka, agar wo subject matter ko loss hota hai, subject matter destroy hota hai, to jis kisi ko bhi loss ho raha hai, us person ko us subject matter mein insurable interest rahega. Suppose agar mera mobile hai aur mobile agar toot jata hai, to nuksan kise hoga, nuksan mujhe hoga, to mere mobile mein mujhe insurable interest hai. Mera mobile tootne ke wajah se aapko nuksan nahi hoga, isliye mere mobile mein aapka insurable interest nahi ho sakta. The insured must be benefited by the safety of the subject matter and suffer loss if the subject matter is lost, damaged or destroyed. So if we want to come to conclusion regarding the insurable interest, then we must consider that the person who is benefited by the safety of subject matter and suffer a loss if the subject matter got damaged and destroyed, such person is having an insurable interest. So we have to see that the subject matter is protected, so बेनिफिट किसको मिल रहा है? सब्जेक्ट मैटर अगर सेफ है तो बेनिफिट किसको मिल रहा है, और सब्जेक्ट मैटर अगर डैमेज होता है तो लॉस किसको हो रहा है? तो जिसको लॉस हो रहा है, जिसको बेनिफिट हो रहा है, सच पर्सन इज हैविंग अ इंश्योरेबल इंटरेस्ट. एंड इन केस ऑफ अ इंश्योरेंस कॉन्ट्रैक्ट, अनटिल एंड अनलेस पर्सन इज हैविंग अ इंश्योरेबल इंटरेस्ट, ही कैन नॉट प्रिपेयर अ इंश्योरेंस कॉन्ट्रैक्ट. तो जब तक पर्सन को इंश्योरेबल इंटरेस्ट नहीं रहेगा, तब तक वो इंश्योरेंस कॉन्ट्रैक्ट बना ही नहीं सकता. सो इंटरेस्ट मीन्स if the event happens, the party will gain advantage, and if it is frustrated, he will suffer a loss. So interest means if the event happens, the party will gain advantage, if it is frustrated, he will suffer a loss. Now in life policies, the following person have been recognized as having insurable interest, and they may conveniently be considered under two main headings. तो दो headings में हम insurable interest life insurance contract में discuss करने वाले हैं. The first one is blood relationship. Blood relationship में किसको किसको insurable interest रहेगा? The first one is in blood relationship. First blood relationship, second contractual relationship. In blood relationship, this may be discussed under the following heads. The first one is on one's own life. So each and every person is having an insurable interest in own life. Suppose if I am having an insurable interest in my life, you are having an insurable interest in your life. Har ek ko apne khud ke life mein insurable interest hai. To agar jo bhi person hai, ki agar A ki death ho jati hai, to sabse pehla nuksan A ko hi hone wala hai. To isliye A ko A ke life mein insurable interest hai, mujhe mere life mein insurable interest hai, aapko aapke life mein insurable interest hai. To A उसके लाइफ का इंश्योरेंस कॉन्ट्रैक्ट बना सकता है क्योंकि उसको इंश्योरेबल इंटरेस्ट है. मैं मेरे लाइफ का लाइफ इंश्योरेंस कॉन्ट्रैक्ट बना सकता हूं क्योंकि मुझे इंश्योरेबल इंटरेस्ट है. आप आपके लाइफ का इंश्योरेंस कॉन्ट्रैक्ट बना सकते हैं क्योंकि आपको आपके लाइफ में इंश्योरेबल इंटरेस्ट है. तो ब्लड रिलेशनशिप में पहला पर्सन ऑन वंस ओन लाइफ, हर एक को अपने खुद के लाइफ में इंश्योरेबल इंटरेस्ट रहेगा. सेकेंड वन इज हस्बैंड एंड वाइफ. सो हस्बैंड एंड वाइफ आर ट्रीटेड एज वन इन eye of law.
So husband can prepare a life insurance contract on the life of wife, and wife can prepare a life insurance contract on the life of husband. So husband is having an insurable interest in the life of wife, and wife is having an insurable interest in the life of husband. So husband or wife ko ek dusre ke life mein, kyunki agar husband ki death ho jati hai to wife ko nuksan hoga, kyunki wife dependent hai, aur वाइफ की डेथ हो जाती है तो हस्बैंड को नुकसान होगा ड्यू टू नेचुरल लव एंड अफेक्शन. तो ये दोनों में से एक ऐसा रिलेशनशिप है कि जहां पर ड्यू टू नेचुरल लव एंड अफेक्शन एक दूसरे को एक दूसरे के लाइफ में इंश्योरेबल इंटरेस्ट है. सो दिस इज एन एक्सेप्शन टू द जनरल रूल दैट इंश्योरेबल इंटरेस्ट मीन्स पिक्यूनरी इंटरेस्ट और एन इंटरेस्ट विच इज कैपेबल ऑफ बींग एक्सप्रेस इन टर्म्स ऑफ मनी. नॉर्मली whenever we are deciding the insurable interest, we used to consider the monetary element. जब भी insurable interest decide करने का है तो हम क्या consider करते हैं? Monetary element consider करते हैं कि ये person के मरने के वजह से इसको कितना नुकसान होगा, monetary नुकसान, और उस हिसाब से हम insurable interest decide करते हैं. But husband and wife का जो relationship है यहाँ पर monetary जो interest है वो कोई matter नहीं करता है, but husband is having an insurable interest in the life of wife due to natural love and affection, and wife is having an insurable interest in the life of husband due to natural love and affection. So, ye love and affection ke wajah se insurable interest hai ek dusre ke life mein. So, policy take during marriage, it continues after dissolution also. So, if the husband prepares a life insurance contract on the life of wife, and after preparing a contract, after making a contract, if the husband has given divorce to the wife, then after dissolution of marriage also the policy will continue. वो policy continue होगी. तो life insurance contract में the person must have an insurable interest at the time of making the policy. At the time of claim, no need to have an insurable interest. तो life insurance contract में policy बनाते वक्त insurable interest रहना जरूरी है. Policy claim करते वक्त insurable interest रहो या ना रहो कोई matter नहीं करता है. तो वाइफ के लाइफ पे अगर पॉलिसी बनाता है और पॉलिसी बनाने के बाद अगर उसको डिवोर्स देता है तब भी पॉलिसी कंटिन्यू रहेगी. पॉलिसी कंटिन्यू करने के लिए एक ही कंडीशन है, पेमेंट ऑफ प्रीमियम. अगर हस्बैंड प्रीमियम पे करता है कंटिन्यूअसली तो पॉलिसी कंटिन्यू चलेगी. Next one is parent and child. So presumably the parent-child relationship arising from the ties of blood is the strongest one of all. So suppose if the parents are dependent on the children, then parents are having insurable interest in the life of children. And if sometimes if the children are dependent on the parents, the children are having insurable interest in the life of parent. So parent or child ka relationship aisa hai ki ye dono ko ek dusre ke life mein insurable interest hai. Matlab parents apne children ki policy bana sakte hai, waisa hi children apne parent ki policy bana sakte hai agar unko नुकसान हो रहा है एक दूसरे के वजह से. तो नो रिलेशनशिप इज मोर सेक्रेड एंड बाइंडिंग देन दैट ऑफ अ पेरेंट एंड चाइल्ड. दीज टाइज एंड यूनाइटिंग द पेरेंट एंड चाइल्ड आर ऑल्सो स्ट्रॉन्ग दैट दिस टाइप ऑफ रिलेशनशिप इज इनफ टू प्रिज्यूम इंश्योरेबल इंटरेस्ट इन द लाइफ ऑफ ईच अदर. नाउ कॉन्ट्रेक्चुअल रिलेशनशिप. सो वाइड वेराइटी ऑफ रिलेशन may acquire insurable interest by reason of a contractual relationship. Some of them are noted here under. So contractual relationship mein insurable interest kaisa rahega? Debtor and creditor. So creditor is having an insurable interest in the life of debtor. So creditor, udhar dene wala debtor jisne udhar liya wo. तो क्रेडिटर को डेटर के लाइफ में इंश्योरेबल इंटरेस्ट है. सपोज अगर मैंने आपको कुछ पैसा उधार दिया, अब फॉर एग्जाम्पल मैंने आपको पैसा उधार दिया और इन केस अगर पैसा चुकाने के पहले अगर आपकी डेथ हो जाती है तो मैं वो पैसा किससे रिकवर करूंगा? अगर मैं रिकवर नहीं कर सकता तो मुझे लॉस हो रहा है. लेकिन मुझे लॉस क्यों हो रहा है? आपकी डेथ की वजह से मुझे लॉस हो रहा है. तो जब आपकी डेथ की वजह से मुझे लॉस हो रहा है इसका मतलब क्या हुआ? आई एम हैविंग इंश्योरेबल इंटरेस्ट इन यू लाइफ. इन योर लाइफ. वाई? बिकॉज आई एम अ क्रेडिटर.
So being a creditor, I am having an insurable interest in the life of debtor. तो creditor होने के नाते debtor के life में उसको insurable interest रहेगा, क्योंकि अचानक से अगर debtor की मौत हो जाती है तो creditor का नुकसान होगा. जितने पैसे उसने उधार दिए थे उतना नुकसान creditor का होने वाला है, इसलिए creditor debtor के life पे policy बना सकता है. बट यहाँ पर एक बात ध्यान में रखना ज़रूरी है कि फॉर एग्जाम्पल अगर उसने 10 लाख उधार दिए तो सिर्फ 10 लाख तक की ही पॉलिसी बना सकता है, उससे ज़्यादा पॉलिसी नहीं बना सकता, क्योंकि इसका इंटरेस्ट डेटर के लाइफ में सिर्फ 10 लाख तक का ही है. पार्टनर्स एंड को पार्टनर्स. सो ईच पार्टनर इज हैविंग इंश्योरेबल इंटरेस्ट इन द लाइफ ऑफ को पार्टनर. सपोज मैं हूं और मेरा पार्टनर है, तो पार्टनरशिप फर्म है हमारा. अब पार्टनरशिप फर्म स्मूथली चल रहा है, अचानक से अगर मेरा पार्टनर की डेथ हो जाती है तो पार्टनरशिप फर्म डिस्टर्ब हो जाएगा, और वो पार्टनरशिप फर्म डिस्टर्ब होने के वजह से आई मे सस्टेन अ लॉस, मुझे लॉस हो सकता है. तो इसलिए मैं क्या कर सकता हूँ कि अगर मेरे पार्टनर की डेथ हो जाती है तो मुझे लॉस होने वाला है. इसका मतलब ये है कि आई एम हैविंग इंश्योरेबल इंटरेस्ट इन द लाइफ ऑफ माय पार्टनर. मेरे पार्टनर के लाइफ में मुझे इंश्योरेबल इंटरेस्ट है. सो आई कैन प्रिपेयर अ लाइफ पॉलिसी ऑन द लाइफ ऑफ माय पार्टनर, क्योंकि पार्टनर के मरने की वजह से मुझे लॉस हो रहा, इसलिए मुझे मेरे पार्टनर के लाइफ में इंश्योरेबल इंटरेस्ट है. सो पार्टनर एंड को पार्टनर इज हैविंग इंश्योरेबल इंटरेस्ट. प्रिंसिपल एंड एजेंट. सो सपोज इफ आई एम अ प्रिंसिपल, आई अपॉइंटेड एनी पर्सन एज एन एजेंट. अब वो एजेंट है, मैंने उसको अपॉइंट किया, वो मेरा काम कर रहा है, बट अचानक से उसकी अगर मौत हो जाती है, अगर उसकी डेथ हो जाती है, तो नया एजेंट अपॉइंट करने तक, उसको पूरा काम सिखाने तक मुझे लॉस होगा. लॉस डेथ हो रही है एजेंट की, लेकिन उसके डेथ की वजह से प्रिंसिपल को लॉस हो रहा है. तो प्रिंसिपल को अगर लॉस हो रहा है एजेंट की डेथ की वजह से, तो इसके चलते प्रिंसिपल को एजेंट के लाइफ में इंश्योरेबल इंटरेस्ट रहेगा. सो प्रिंसिपल इज हैविंग इंश्योरेबल इंटरेस्ट इन द लाइफ ऑफ एजेंट. सो प्रिंसिपल कैन प्रिपेयर अ इंश्योरेंस पॉलिसी ऑन द लाइफ ऑफ एजेंट. व्हाई? बिकॉज इफ द एजेंट डाइज अल्टीमेटली लॉस कॉस्ट टू द प्रिंसिपल. सो अल्टीमेटली प्रिंसिपल को लॉस हो रहा है, इसलिए एजेंट के लाइफ पे वो इंश्योरेबल इंटरेस्ट है और पॉलिसी बना सकता है. ट्रस्टी एंड को ट्रस्टी, वैसा ही ट्रस्टी और को ट्रस्टी को एक दूसरे के लाइफ में इंश्योरेबल इंटरेस्ट रहेगा ड्यू टू एग्जिस्टेंस ऑफ सर्टेन रिलेशनशिप. क्योंकि एक ट्रस्ट अगर चलाना है तो पूरे मेंबर्स का रहना जरूरी है. अगर एक ट्रस्टी अगर डेथ हो जाती है तो पूरा जो ट्रस्ट है वो डिस्टर्ब हो सकता है, इसलिए एक दूसरे के लाइफ में इंश्योरेबल इंटरेस्ट रहेगा ट्रस्टी को. नाउ सेकंड प्रिंसिपल इज अटमोस्ट गुड फेथ. सो इंश्योरेंस कंपनी इज फिक्स द प्रीमियम ऑन द बेसिस ऑफ द एवरेज रेट ऑफ मोर्टेलिटी. तो इंश्योरेंस कंपनी यूज टू फिक्स द प्रीमियम ऑन द बेसिस ऑफ एवरेज रेट्स ऑफ मोर्टेलिटी. तो मोर्टेलिटी के एवरेज रेट के हिसाब से इंश्योरेंस कंपनी क्या करती है, प्रीमियम फिक्स करती है. तो एवरेज रेट ऑफ मोर्टेलिटी कैसे निकालती है इंश्योरेंस कंपनी, कि जब कभी भी देखती है कि थ्रू आउट ईयर कंट्री में डेथ कितने हुए हैं और डेथ के वक्त मरने वालों की एज क्या थी, वो एवरेज एज को एवरेज निकालकर एक एज फिक्स करती है अपर एज, और उस बेस से वो प्रीमियम डिसाइड करती है इंश्योरेंस कंपनी. सो एवरी फैक्ट्स विच शॉर्टन द लाइफ ऑफ द इंश्योर्ड इज मटेरियल. सो एवरी फैक्ट विच शॉर्टन द लाइफ ऑफ द पॉलिसी होल्डर इज अ मटेरियल वन. ऐसे फैक्ट्स जिसके वजह से पॉलिसी होल्डर की एज कम हो रही है, उसकी उम्र कम होगी, तो ऐसे फैक्ट मटेरियल फैक्ट हो गए. और वो मटेरियल फैक्ट क्या हो गए, इन्फॉर्म, तो दैट मटेरियल फैक्ट हैज टू बी डिस्क्लोज टू द पॉलिसी इंश्योरेंस कंपनी. तो जो जितने भी मटेरियल फैक्ट है वो इंश्योरेंस कंपनी को डिस्क्लोज करने की ड्यूटी है. अटमोस्ट गुड फेथ मीन्स ड्यूटी टू डिस्क्लोज. सो बीइंग अ पॉलिसी होल्डर इट इज माई ड्यूटी टू डिस्क्लोज ऑल द मटेरियल फैक्ट टू द इंश्योरेंस कंपनी. इंश्योरेंस कंपनी को डिस्क्लोज करने की मेरी ड्यूटी रहेगी. मटेरियल फैक्ट कौन से है, मटेरियल फैक्ट्स आर दोज फैक्ट्स विच इंक्रीज द रिस्क ऑफ इंश्योरेंस कंपनी. ऐसे फैक्ट्स जो इंश्योरेंस कंपनी के रिस्क को बढ़ा रहे हैं वो मटेरियल फैक्ट रहेंगे, और ऐसे मटेरियल फैक्ट को डिस्क्लोज करने की पॉलिसी होल्डर की ड्यूटी रहेगी. अगर वो डिस्क्लोज नहीं करता है, इफ ही कंसील द मटेरियल फैक्ट, इंश्योरेंस कंपनी कैन डिनाई द कॉन्ट्रैक्ट लेटर ऑन. तो इंश्योरेंस कंपनी कॉन्ट्रैक्ट को डिनाई कर सकती है, वो बोल सकती है कि वी आर नॉट लायबल टू पे यू द पॉलिसी अमाउंट. व्हाई? बिकॉज यू कंसील्ड द मटेरियल फैक्ट, आपने मटेरियल फैक्ट छुपाया है. अब इंफॉर्मेशन रिलेटिंग टू एज. तो एज इज अ मटेरियल फैक्ट इन केस ऑफ अ लाइफ इंश्योरेंस कॉन्ट्रैक्ट. सो करेक्ट एज मस्ट बी डिस्क्लोज टू द इंश्योरेंस कंपनी. तो करेक्ट एज बताना पड़ेगा
इंश्योरेंस कंपनी को, तभी जाके इंश्योरेंस कंपनी सही से प्रीमियम फिक्स कर सकती है। अगर गलत एज बताया, फॉर एग्जांपल एज ज़्यादा है और अगर ये कम एज बताता है तो इंश्योरेंस कंपनी को तो यही लगेगा कि इसकी एज कम है और इंश्योरेंस कंपनी उसके हिसाब से प्रीमियम फिक्स करेगी। लेकिन आगे चल के अगर इंश्योरेंस कंपनी को पता चला कि इसकी एज ज़्यादा थी तो इंश्योरेंस कंपनी कॉन्ट्रैक्ट को डिनाई कर सकती है। सो एज मटेरियल फैक्ट है जो करेक्टली डिस्क्लोज करना पड़ेगा इंश्योरेंस कंपनी को। हेल्थ एंड डिसीज, सपोज इफ द पॉलिसी होल्डर इज सफरिंग फ्रॉम एनी डिसीज, इट इज़ द ड्यूटी ऑफ दैट पॉलिसी होल्डर टू डिस्क्लोज दैट फैक्ट टू द इंश्योरेंस कंपनी। अगर कोई बीमारी है तो इंश्योरेंस कंपनी को बताना पड़ेगा। अगर उसने बीमारी छुपाया, इंश्योरेंस कंपनी कैन डिनाई द कॉन्ट्रैक्ट। सो इट इज द ड्यूटी ऑफ पॉलिसी होल्डर टू डिस्क्लोज डिसीज अंडर द प्रिंसिपल ऑफ अटमोस्ट गुड फेथ। हैबिट्स, सपोज बींग अ पॉलिसी होल्डर, इफ अ पॉलिसी होल्डर इज हैविंग बैड हैबिट्स, फॉर एग्जाम्पल चीविंग ऑफ टोबैको, ड्रिंकिंग ऑफ अल्कोहल, टेकिंग ओपियम और यूजिंग ड्रग्स, All are the bad habits. तो सिगारेट पीना, स्मोकिंग करना, ड्रग्स लेना, ये सब बैड हैबिट्स है। तो अगर ऐसी कोई हैबिट्स पॉलिसी होल्डर को है तो उसको ये डिस्क्लोज करना पड़ेगा इंश्योरेंस कंपनी को अंडर द प्रिंसिपल ऑफ अटमोस्ट गुड फेथ। नेचर ऑफ बिजनेस और प्रोफेशन, उसका बिजनेस क्या है, उसका प्रोफेशन क्या है, करेक्टली डिस्क्लोज करना पड़ेगा। एज द प्रोफेशन चेंज द रिस्क ऑल्सो चेंज। एक इंजीनियर है जो सोफिस्टिकेटेड कैबिन में बैठ के काम कर रहा है, उसके लाइफ को रिस्क कम रहेगा, उसका प्रोफेशन है, और एक सोल्जर है जिसके लाइफ को रिस्क ज्यादा है। तो जब इंश्योरेंस कंपनी कब, क्योंकि इंश्योरेंस कंपनी के पास दो पर्सन अगर आते हैं, एक इंजीनियर है और एक सोल्जर है, तो दोनों का प्रीमियम तो एक जैसा नहीं रहेगा। इंजीनियर का हो सकता है प्रीमियम कम रहे और सोल्जर का प्रीमियम ज्यादा रहे, क्योंकि सोल्जर के लाइफ को रिस्क ज्यादा है। फॉर एग्जाम्पल अगर सोल्जर जाता है इंश्योरेंस कंपनी के पास पॉलिसी बनाने के लिए, और अगर वो बताता है कि मैं इंजीनियर हूं, वो प्रोफेशन छुपाता है अपना, दूसरा प्रोफेशन बताता है, तो इंश्योरेंस कंपनी तो यही समझेगी वो इंजीनियर है और इसलिए उसको कम प्रीमियम चार्ज करेगी। लेकिन आगे चल के अगर इंश्योरेंस कंपनी को पता चलता है कि उसका प्रोफेशन इंजीनियरिंग ना होते हुए उसका प्रोफेशन सोल्जर है, तो इंश्योरेंस कंपनी कॉन्ट्रैक्ट को डिनाई कर सकती है, क्योंकि अटमोस्ट गुड फेथ इज अटमोस्ट गुड फेथ ऐसा है कि जो ऑब्लिगेशन है, जो ड्यूटी है पॉलिसी होल्डर की डिस्क्लोज करने की मटेरियल फैक्ट, हिस्ट्री, फैमिली हिस्ट्री भी डिस्क्लोज करने की ड्यूटी रहेगी अटमोस्ट गुड फेथ में, कि फैमिली मेंबर कौन कौन थे, फैमिली मेंबर क्या क्या करते हैं, कोई क्रिमिनल है क्या, डेथ हो गई तो कैसे हुई, बीमारी कोई है क्या, ये सब अगर बीमारी है तो डिस्क्लोज करना पड़ेगा, हिस्ट्री पूरी डिस्क्लोज करना पड़ेगा करेक्टली इन केस ऑफ अटमोस्ट गुड फेथ। सो दीज आर द टू प्रिंसिपल्स विच आर अप्लीकेबल इन केस ऑफ अ लाइफ इंश्योरेंस कॉन्ट्रैक्ट। Rest of the principle of insurance contract are not applicable to the life insurance contract, as the principle of indemnity is not applicable to the life insurance contract. Why? Because principle of indemnity deals with the loss, and loss must be valued, capable to be valued. So loss ka apan kab ho sakta hai ki valuable raha, जिसके अपन कैलकुलेट कर सके, ऐसा है तो लॉस है। ह्यूमन लाइफ कैन नॉट बी वैल्यूड, तो ह्यूमन लाइफ का अपन मोल नहीं लगा सकते, इसलिए इंडिमिनिटी का प्रिंसिपल लाइफ इंश्योरेंस कॉन्ट्रैक्ट को अप्लीकेबल नहीं है। बाकी जितने प्रिंसिपल है, प्रिंसिपल ऑफ सबरोगेशन, प्रिंसिपल ऑफ कॉन्ट्रीब्यूशन, प्रिंसिपल ऑफ लॉस मिनिमाइजेशन, ये प्रिंसिपल सब लाइफ इंश्योरेंस कॉन्ट्रैक्ट को अप्लीकेबल नहीं है। सिर्फ दो प्रिंसिपल अप्लीकेबल है, एक इंश्योरेबल इंटरेस्ट और अटमोस्ट गुड फेथ। सो दीज आर द प्रिंसिपल ऑफ लाइफ इंश्योरेंस contract. I hope you understand this video. If you understand this video, please subscribe my channel, hit the notification button and like this video.